वक्त अपने फोन की रिंगटोन चेंज करो। सुबह सुबह तुम्हें कौन सा दौरा पड़ा है? पता है कल रात तुम्हारी रिंगटोन से शुमेन डर गई थी। लेकिन ये तो बड़ा ट्रेंडिंग और हैपनिंग रिंगटोन है, स्टैंडिंग ग्राउंड हॉग वाला। चुप हो जाओ। वो ऐसे ही बोलता है। रिंगटोन चेंज करो। समझ गई बाबा, जब वो उठ जाएगी उससे कहूंगी अपनी पसंद की रिंगटोन सेलेक्ट कर ले, प्रॉब्लम ही खत्म। वही वाला पाला पाला पम पाला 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 बूम पाला पाला पीडी पाला पम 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 पीडी पाला